राजधानी लखनऊ के नक्खास इलाके में खुलेआम बेचे जा रहे हैं पक्षी, नहीं होती है कोई कार्रवाई। कभी आज़ाद पक्षियों से चहचहाट से गूंजता था क्षेत्र, अब ऐसे पक्षियों की बिक्री की जा रही है। इसे महंगे दामों में बेचा जा रहा है। खुलेआम बेचे जा रहे हैं पक्षी तोता, जिसकी कीमत है 3,000 से 4,000 रुपये जोड़ा। खरगोश 1,000 से 2,000 रुपये में बेचा जा रहा है। इन दुकानदारों पर क्यों नहीं होती कार्रवाई? अपने शौक के लिए कैद कर रखे जाने वाले मासूम पक्षियों को कब आज़ादी मिलेगी? खुद में एक बड़ा सवाल है। एक तरफ सरकार वन्यजीव अधिनियम 1972 के तहत पशु पक्षियों के व्यापार पर पाबंदी लगाती है, वहीं पक्षियों को कैद कर रखे जाना भी कानूनी अपराध है। इसके बावजूद भी नक्खास क्षेत्र में पक्षियों का कारोबार लगातार जारी है। ABL 24 न्यूज़ लखनऊ से संवाददाता असद नकवी।